अस्सलाम वेलकम टू armastor.com। ले जी चेक कर लें आप GHD, कौन नहीं जानता इस ब्रांड को। यकीन करें इसका ड्रायर आप लेने चले जाएं, तकरीबन इसकी वेबसाइट के ऊपर अभी भी ये तकरीबन 60,000 रुपए का इस वक्त भी लाइव है। GHD की ओरिजिनल वेबसाइट आप चेक कर सकते हैं, आपको पाउंड में या डॉलर्स में मिलेगा। लेकिन ठहर जाएं, अर्मास्टोर से आपको लॉट की शक्ल में आया तो लॉट की शक्ल में दे रहे हैं। चेक कर सकते हैं, आपके इसके ऊपर स्क्रैचेस काफी ज्यादा हैं। इसके आगे वाली अटैचमेंट आपको साथ बिल्कुल नहीं मिलेगी, आपको इस फॉर्म में मिलेगा। इसका 3 स्विच है यूके प्लग के साथ, यूके का ओरिजिनल मॉडल है सिर्फ। और इसके ऊपर स्क्रैचेस काफी ज्यादा होने की वजह से लॉट में आपको मिलेगा। पहले हमने आपको सेल किया था 5590 5,590 रुपए का, 5590 का। अभी इसकी सेल जो है हमने चलाई है आजादी सेल, वो सिर्फ और सिर्फ 3990 यानी कि 3,990 रुपए में आपको मिलेगा। चेक करें 60,000 वाला ड्रायर आपको सिर्फ और सिर्फ 3990 में। तो यकीन करें इसकी क्वालिटी मैं क्या बताऊं आपको। और मैं सबसे मजे की चीज कि आजादी सेल में भी आपको इसकी मोटर की गारंटी दूंगा कि मोटर को अगर कुछ हो जाए तो 6 माह के अंदर आप मुझसे मोटर भी मुझसे रिप्लेस करवा सकते हैं, क्योंकि इसकी हैवी मोटर, बड़ी मोटर लगी है। ये वो ड्रायर हैं जो पार्लर पे यूज होते हैं, प्रोफेशनल। 60-70,000 वाला ड्रायर आपको सिर्फ और सिर्फ 4,000 की रेंज में मिलता है अरमा स्टोर से। नंबर है 0311189090 और हमारी वेबसाइट से आप डायरेक्ट भी ऑर्डर कर सकते हैं। मिलते हैं नई वीडियो में। अल्लाह हाफिज।